देखो, इस लड़की ने कहा कि उसके पास दुनिया की सबसे समझदार व्हील है, तो उस पर किसी ने यकीन नहीं किया। फिर उसने व्हील को एक कमांड दी, रुको रुको, जो अपनी माँ से प्यार करता है वही लाइक और सब्सक्राइब करे। और व्हील ने तुरंत अपनी पूंछ पानी से बाहर निकाल कर जोर से पटका। ये देखकर सबके होश उड़ गए, लेकिन किसी को यह पता नहीं था कि असली मजा तो अभी बाकी है। उसने अपनी व्हील को बोला कि थोड़ी दूर जाकर उससे मिले, और देखने वाले सोच में पड़ गए कि आखिर ये क्या करने वाली है। लेकिन उसे अच्छे से पता था कि वो क्या कर रही है। जैसे ही वो सीढ़ियों से ऊपर गई, उसकी भील उससे मिलने पहुंच गई। फिर उन्होंने ऐसा प्यारा डांस किया कि सबकी नजरें वहीं ठहर गईं। अफसोस, इस प्यारी भील को किसी ने लायक नहीं किया।